दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हाय गाइस, और आपका मेरे चैनल मैसिव गियर में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एलुमा वॉलेट या फिर वाटरप्रूफ आईडी कार्ड एंड बिजनेस कार्ड होल्डर की जो है अनबॉक्सिंग करेंगे और उसका मैं आपको रिव्यू दूंगा कि इसमें ऐसा कुछ होता भी है या नहीं। तो दोस्तों ये इसका कुछ बॉक्स है जो हमें इस तरीके से मिल जाता है। इधर दोस्तों ये मैंने Amazon.in से ऑर्डर किया था, तो इधर बॉक्स पे जो है Amazon.in लिखा गया है और ऊपर लिखा गया है रेट दिस पैकेजिंग www.amazon.in/packaging। तो दोस्तों ये कुछ इस तरीके से कार्डबोर्ड का जो हमें बॉक्स मिलता है। इधर हम देख लेते हैं और बॉक्स के चारों तरफ कुछ भी नहीं है दोस्तों, इधर भी बस Amazon.in लिखा है। इधर मैंने ऊपर ब्लैक टेप लगा दिया है अपनी डिटेल्स को हाइड करने के लिए, सो डोंट माइंड इट। चलिए हम जो है बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि हमें वॉलेट कैसा मिलता है और ये हमारी चीज़ों को प्रोटेक्ट करता भी है या फिर नहीं, या फिर ये सब चीज़ें फेक हैं। तो सबसे पहले इधर से मैं ये सील ब्रेक कर लेता हूँ। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे इधर से मैंने सील ब्रेक कर ली है और मैं दूसरी तरफ से भी जो है सील को ब्रेक कर लेता हूँ। अब मैंने दोस्तों इधर से भी जो है सील को ब्रेक कर लिया है। अभी जो दोस्तों टेप पेन लगा रखा है ऊपर से, मुझे इसको भी काटना पड़ेगा, तो मैं इसको भी कट कर लेता हूँ और तभी मैं आपको जो है बॉक्स के अंदर का जो कंटेंट है एलुमा वॉलेट या फिर बिजनेस आईडी कार्ड होल्डर वो मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों ये मैंने 2 ऑर्डर किए हैं, ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इधर बॉक्स के अंदर हमें सबसे पहले कुछ एक पेपर टाइप मिल रहा है। ये जो है दोस्तों इसका बिल है। इधर आप स्क्रीनशॉट लेके या फिर वीडियो को पॉज करके इस बिल को जो है आप देख पाएंगे। तो दोस्तों अब हम बिल को रख देते हैं साइड में और जो अंदर दो वॉलेट मैंने ऑर्डर किए हैं तो मैं आपको दोनों जो है दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये 2 वॉलेट कुछ इस तरीके से मिलते हैं। तो पैकेजिंग है वो मुझे काफ़ी जो है अच्छी लग रही है। दोनों अलग अलग कलर के हैं, एक रेड कलर का है और साथ में जो दूसरा है वो ब्लैक कलर में आपको मिल जाता है। ये 5 डिफरेंट कलर्स में जो है अवेलेबल रहता है। दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूँ, इसे मैं पहले से भी यूज़ कर रहा था, मेरे पास एक और था। तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें एल्युमिनियम का लगभग थोड़ा सा ही पार्ट होता है। मैं आपको वीडियो में आगे बताऊँगा कौन सा वो पार्ट रहता है। और जो वाटर प्रूफ है बिल्कुल भी नहीं होता है, मैंने इसे कई बार टेस्ट किया है। अभी भी आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर वाटर की ड्रॉपलेट्स हैं, ये वाटर प्रूफ बिल्कुल भी नहीं होता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों ये वाला जो है मेरा ख़राब हो चुका था, इसलिए मैंने 2 नए ऑर्डर किए हैं। मैं आपको दिखा दूंगा इस तरीके से आप इसमें सामान रख पाते हैं, जैसे मैंने भी आपको दिखाया। अभी 2 जो वॉलेट हैं मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इधर से खोल लेता हूँ मैंने। दोस्तों यहाँ से मैं पैकेज को ओपन कर रहा हूँ। इधर से ये रेड वाला मुझे मिल चुका है पॉली बैग में, और मैं दूसरा वाला भी निकाल लेता हूँ जो ब्लैक कलर में है। ये रहा दोस्तों अब मैंने पॉलीथीन से बाहर निकाल लेते हैं। ये दोनों देखने में काफ़ी स्टाइलिश और प्रीमियम लग रहे हैं, एकदम ग्लॉसी फिनिश है, बिल्कुल शाइन कर रहे हैं। तो चलिए मैं आपको ये दोनों दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं इनमें अपना सामान रख लेता हूँ। दोस्तों मैंने इसमें कुछ अपना सामान रखा, तो आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से आप इसमें सामान रख पाते हैं। ये मेरे क्रेडिट कार्ड्स हैं और दूसरी तरफ ये मेरा आधार कार्ड वगैरह बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। तो आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से आप दोनों में जो है सामान को रख पाते हैं। काफ़ी अच्छे से जो है सामान को हैंडल कर लेता है, क्रेडिट कार्ड और आईडी कार्ड्स को ये अच्छे से होल्ड कर लेता है। मैं आपको बताना चाहूँगा वाटरप्रूफ जो है बिल्कुल नहीं होता, पानी इसके अंदर चले जाता है। इधर से पूरा प्लास्टिक का बना होता है और ऊपर हल्की सी जो है एल्युमिनियम की परत होती है, जो कि काफ़ी बेकार बात है, पर तब भी हम इसे अपने क्रेडिट कार्ड को स्टोर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। वाटरप्रूफ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि किस तरीके से, अगर आप रनिंग वाटर यानी कि जैसे कि टैप वाटर होता है उसके नीचे से रखेंगे तो पानी अंदर नहीं जाएगा, और अगर ये गिर गया किसी मतलब गड्ढे वड्ढे में जिसमें पानी है तो उसके अंदर पानी जो है चले जाएगा। ये फ़ोन के कंपैरिजन में जो काफ़ी छोटा होता है, पर ये हालांकि थोड़ा मोटा होता है। इसको इस तरीके से लॉक को ओपन करके आप अंदर खोल सकते हैं। इसमें आपको 8 to 10 स्लीव्स मिल जाती हैं, जिसमें कि आप अपना सामान रख पाते हो। दोनों जो बिल्कुल एकदम सेम है बिल्कुल। ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये मेरा पुराना वाला था, ये हल्की से थोड़ा मोटा था। इसमें भी ये चीज़ मैंने नोटिस करी थी, अगर आप इसे रनिंग वाटर के अंदर रखते थे तो ये पानी अंदर नहीं जाने देता था। दोस्तों आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आप लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देख पाएँ। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग मैसिव गियर।